नमस्कार दोस्तों, मैं वैद्य राजीव शुक्ला। आज आपको छुई मुई के पौधे के बारे में बताऊंगा। ये बहुत ही चमत्कारिक पौधा है। इसके कुछ चमत्कार दिखा रहा हूँ। ये देखिए, ये छूने मात्र से ही संकुचन में आ जाता है और अपनी प्रक्रियाओं को बंद कर लेता है। ये है, देखिए, छुई मुई का पौधा। ये देखिए। अब बात करेंगे इसके गुण धर्म के बारे में। आज मैं बताऊंगा। लाजवंती नाम है इसका। संस्कृत में लजालू, नमस्कारी, समीपत्रा बोलते हैं और हिंदी में छुई मुई, लाजवंती और लजालू के नाम से जाना जाता है। ये इसके गुण धर्म की बात करें, लाजवंती शीतल, कफ, पित्त दूर करने वाली होती है। रक्त, पित्त, अतिसार तथा यौन रोगों में विनाश करने वाली होती है। यह कड़वी, चरपरी, पित्त, अतिसार को नाश करने वाली होती है। शोथ, दाह, श्वास को खत्म करने वाली होती है। आज मैं इसका एक विशेष प्रयोग बताऊंगा आपको। इसको बांधने मात्र से खांसी की समस्या खत्म हो जाएगी। तो दोस्तों, इसको किसी भी पुष्प नक्षत्र या शुभ नक्षत्र में जड़ को उखाड़ लाएं और किसी के गले में धारण करवा देने से खांसी में तुरंत आराम हो जाता है दोस्तों। तो सभी लोग इसका फ़ायदा उठाएं और मेरी जानकारी को आगे बढ़ाते हुए शेयर, सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर करें, जिससे मेरा प्रोत्साहन बढ़े। धन्यवाद दोस्तों।